दोस्तों ये लड़का रोड के बीच में प्रतिदिन कमाल कमाल की पेंटिंग उतने रियलिस्टिक तरीके से बनाकर तैयार कर देता है जिसे देखकर इसके सारे दोस्त हैरान रह जाते हैं। और आज तो ये लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को हैरान करने वाला है। आज इसकी गर्लफ्रेंड अपने घर के अंदर आराम कर रही होती है और इसी बात का फायदा उठाकर ये लड़का जल्दी जल्दी से रोड के बीच में अपनी स्किल को यूज करते हुए जले हुए लकड़ी के टुकड़े को लेकर अपनी गर्लफ्रेंड को डराने के लिए उसके घर के बाहर रियलिस्टिक सीढ़ियों को बनाकर तैयार कर देता है, जिसे देखकर तो ऐसा लग रहा है कि ये सीढ़ियां सचमुच में असली हैं। जिसके बाद ये लड़का जल्दी से जाकर पास वाले घर में छुप जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड के बाहर आने का वेट करता है। थोड़ी देर वेट करने के बाद जैसे उसकी गर्लफ्रेंड बाहर आती है तो फिर आगे जो इस लड़की के साथ हुआ उसे देखने से पहले आप नाचती हुई लड़कियों को तो बहुत भर भर के लाइक करते हो। आज देखते हैं कितने लोग अपनी प्यारी माँ के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके कमेंट में ये वाला इमोजी 2 बार टाइप करते हैं। फिर अचानक ये लड़की अपने घर से बाहर आती है तो उसके हाथ से फोन छूटकर टूट जाता है।